नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सानू टेक्निकल में। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि एमआई के किसी भी फ़ोन में हम रिंगटोन को कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों, रिंगटोन में नए अपडेट आने के कारण लोगों को ये समस्या आ रही है कि वो रिंगटोन सेट नहीं कर पा रहे। तो दोस्तों, आज हम इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने सेटिंग में और करते हैं रिंगटोन को सेट। दोस्तों, अगर आपको टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो अच्छी लगती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि एमआई के किसी भी फ़ोन में हम रिंगटोन को कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों, हमें सबसे पहले जाना है सेटिंग में। सिस्टम अपडेट, सिस्टम पे लगता है कुछ अपडेट आया, पहले हम इसको अपडेट कर लेते हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम बैक जाएंगे और हमें जाना है रिंगटोन सेटिंग पे। ये देख रहे हैं आप दोस्तों, साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा हुआ है, इसी में हमें रिंगटोन सेट का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों, फ़ोन रिंगटोन लिखा है, हमें इस पर टैप करना है। दोस्तों, अब जो है हमें चौथे ऑप्शन पे ओके करना है। दोस्तों, ये इस स्टोर के अंदर जो रिंगटोन होती है वो आ गई है। अगर आपको यहाँ से कोई रिंगटोन पसंद आती है तो आप यहाँ से रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। और अगर आप अपनी पसंद की रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको जाना पड़ेगा माय पेज। दोस्तों, अब यहाँ पे आपको दिख रहा है रिंगटोन वाले ऑप्शन पे हमें ओके करना है। अब ये दोस्तों आपकी पूरी रिंगटोन आ गई है। अब यहाँ से आप जो भी पसंद आपकी रिंगटोन हो वो रिंगटोन आप सेट कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। और दोस्तों, वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल आइकन को भी ओके कर सकते हैं, जिससे कि हमारी वीडियो जो भी डालेंगे